क्या आप अपनी फैमिली के लिए एक स्मार्ट, एनर्जी एफिशिएंट और स्पेशियस रेफ्रिजरेटर ढूंढ रहे हैं? पैनासोनिक का ये बेहतरीन डबल डोर मॉडल शानदार डिजाइन, एडवांस्ड इन्वर्टर टेक्नोलॉजी और बेहतरीन कूलिंग स्पीड का एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है। यह आपके रोजमर्रा के काम को बेहद आसान बनाता है, पावर बचाता है और आपके फूड को हमेशा एकदम फ्रेश और सेफ रखता है। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। हाई कैपेसिटी एंड ऑर्गेनाइज्ड स्टोरेज। ये बेहतरीन इक्विपमेंट 292 लीटर्स की शानदार स्टोरेज कैपेसिटी के साथ आता है, जो 3 से 4 मेंबर्स वाली मीडियम साइज की फैमिली के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस है। इसके अंदर आपको बेहतरीन स्पेस मैनेजमेंट और फ्लेक्सिबल स्टोरेज मिलता है, जिसमें 35 लीटर्स का एक एक्स्ट्रा लार्ज बिग वेज बास्केट शामिल है। ये बड़ा डेडिकेटेड स्पेस आपकी ढेर सारी सब्जियों और फ्रूट्स को व्यवस्थित रखने और उनकी नेचुरल फ्रेशनेस को लंबे समय तक बरकरार रखने में पूरी तरह मदद करता है, जिससे आपका डेली फूड मैनेजमेंट काफी आसान हो जाता है। प्रीमियम डिजाइन एंड सॉलिड बिल्ड क्वालिटी। इस रेफ्रिजरेटर का शानदार फ्लैट एक्सटीरियर डिजाइन और बेहद आकर्षक स्टाइलिश सिल्वर फिनिश आपके मॉडर्न किचन के इंटीरियर को एक बेहद प्रीमियम और एलिगेंट लुक देता है। इसके बेहतरीन इंटीरियर बिल्ड में मजबूत टॉफिन्ड ग्लास शेल्व्स दी गई है, जो आपके भारी कंटेनर्स को पूरी सेफ्टी के साथ आसानी से सपोर्ट करती है। ये शानदार बिल्ड क्वालिटी, प्राइम कन्वर्टेबल फीचर और स्लीक डिजाइन का कॉम्बिनेशन न सिर्फ दिखने में बहुत खूबसूरत है, बल्कि रोजाना के हेवी यूज के लिए भी एकदम परफेक्ट और अत्यधिक मजबूत है। स्मार्ट एआई इकोनॉमी एंड एनर्जी एफिशिएंसी। ये एडवांस्ड मॉडल इंटेलिजेंट एआई इकोनॉमी सेंसर्स और इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पर काम करता है, जो आपके डेली यूज के हिसाब से कूलिंग परफॉर्मेंस को बेहतरीन तरीके से ऑप्टिमाइज करता है। इसकी शानदार क्विक कूलिंग टेक्नोलॉजी पूरे स्पेस में समान रूप से तेजी से ठंडक पहुंचाती है। इसके अलावा 2 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ ये पावर कंजम्पशन को बहुत कम रखता है। ये स्मार्ट टेक्नोलॉजी आपको शानदार पावर सेविंग्स, इको फ्रेंडली ऑपरेशन और बिना शोर वाली एकदम क्वाइट परफॉर्मेंस का बेहतरीन अनुभव प्रदान करती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।